कार्बन उत्सर्जन की वजह से पृथ्वी के तापमान में इजाफा हो रहा है। यही जलवायु परिवर्तन की वजह है, जिसका असर अब सब जगह महसूस किया जा रहा है। कार्बन उत्सर्जन में दुनिया के सभी देशों का कुछ न कुछ योगदान है। जहां तक सबसे बड़े प्रदूषकों की बात है तो चीन, अमेरिका और भारत टॉप 3 में आते हैं। अर्थव्यवस्था का पहिया जहां जितनी तेजी से घूमा है, वहां उतना ही ज्यादा कार्बन उत्सर्जन हुआ है। बीती सदियों में जो आर्थिक मॉडल हमने खड़ा किया है, उसमें जीवाश्म ईंधन ही उद्योगों का आधार रहे हैं। आगे भी ऊर्जा और बिजली की खपत घटेगी नहीं बल्कि बढ़ेगी। इसीलिए अब दुनिया भर में अक्षय ऊर्जा स्रोतों से बिजली बनाने पर जोर है, यानी सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोमास और हाइड्रो पावर जैसे स्रोतों से बिजली बनाई जा रही है।